बलरामपुर गांव में एक किसान था। वो खेत में जाकर हल जोतता था और अचानक एक दिन उसके बच्चे का तबीयत बिगड़ने लगा। तभी उसे एक हॉस्पिटल में लिखी गया, लेकिन डॉक्टर ने बोला पेशेंट को ठीक करने के लिए बहुत पैसा चाहिए। किसान के पास एक मुर्गी थी जो उसी दिन एक सोने का अंडा दिया और किसान सोने का अंडा बेचकर सारा पैसा उस डॉक्टर को दिया उसके बच्चे को ठीक करने के लिए। फिर कुछ ही दिनों में ठीक होता है। फिर घर जाता हूँ। आप उस मुर्गी के लिए जल्दी से चैनल को लाइक सब्सक्राइब करो।